तो गाइस मस्त ऑफ रोडिंग चल रही है बर्फ में, वो भी साइकिल से। तो गाइस मस्त साइकिल भी चला लिया है। ये साइकिल बनी है स्नो के लिए है, इसका नाम है स्नो लेपर्ड। लिखा हुआ देखो स्नो लेपर्ड। इसके टायर देखो ऑफ रोडिंग टायर है, इसमें बर्फ के लिए बने हुए हैं। गाइस एक दिक्कत आ गई, मेरे को कोल्ड हो गया बहुत तगड़े वाला, तो छींकी छींक आ जा रही है। तो चलो गाइस अब अपनी फॉर्च्यूनर को दौड़ाते हैं बर्फ में। ये देखो बर्फ ही बर्फ है, तो देखते हैं कैसा परफॉर्म करती है हमारी फॉर्च्यूनर। तो भी गाइस मस्त मैंने फॉर्च्यूनर दौड़ाई बर्फ में और मस्त चल रही थी। इसमें भी ऑफ रोडिंग वाले टायर नहीं है, बट फिर भी सही चल रही थी भाई। देखो कितनी खतरनाक बर्फ है ये, फिर भी हम इसको लेके आ रखे हैं। तो हाँ मतलब बर्फ में ला सकते हैं, ज्यादा बर्फ में भी नहीं, इतनी बर्फ में तो ला ही सकते हैं।